नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना अवैध किरदार हूँ। तो आजकल जैसे सर्दी है, सर्दी में खांसी जुखाम होना आम बात है। तो किसी मेरे दोस्त मित्र ने मुझे ये बताया भी जो अमरूद के पत्ते होते हैं, देसी अमरूद होता है, उसके 4-5 पत्ते लेकर उनको अच्छे से धो लो और उसके बाद उसको 1 गिलास पानी में अच्छी तरह से उबालो। उबाल कर जब चौथा हिस्सा पानी रह जाए तो उसको छान कर और चुस्कियाँ लेकर पी लो। तो उससे खांसी, कफ, तो छाती बिल्कुल साफ़ हो जाएगी, खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी, गला भी आपका सही हो जाएगा। तो ये बहुत ही कारगर है। तो कृपया इसको एक बार आजमाइश करके देखें, क्योंकि ज़्यादा इंजेक्शन वगैरह या अपने कोई दवाइयाँ वगैरह लेते हैं तो उनसे आपको पता है भी दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट बहुत हैं। तो इसमें कुछ नहीं लगता, बस 4-5 पत्ते अमरूद के लेने हैं और उन्हीं पत्तों को अच्छी तरह से उबाल लो धोकर, और आधा कप, जब 1 गिलास से आधा कप पानी रह जाए तो उसको पी लो। 2 टाइम पियो तो 2 टाइम पी सकते हो, सुबह शाम। इसमें कोई केमिकल नहीं है, कुछ नहीं है ऐसा। तो कृपया ये ज़रूर आजमाएं और आगे भी औरों को भी बताएं, क्योंकि ये छोटे छोटे नुस्खे होते हैं ना, इनके बहुत ही अच्छे फ़ायदे होते हैं और ये बहुत ही बढ़िया है। तो आपका बहुत धन्यवाद। इसको प्रयोग करें और औरों को भी बताएं। धन्यवाद आप।